तो वो यूट्यूब पर डालने वाला है वीडियो, इसका शकल भी ले लें। थोड़ा जेब से दिखाओ हुंडई वाला है ये अभी बताते रहिए क्या चाहिए किस गाड़ी का है। खाने पैक कर दे रहे हैं ना। हाँ खाना पैक करना तो हमको आता नहीं था। हो गया पिलाओ यार। पानी पिलाओ भाई, भाई का वीडियो बन रहा तो मेहनत कर रहा है। कितने सीसी की है? 800 सीसी का है, 3 सिलेंडर गाड़ी। कौन सी कंपनी? 3 सिलेंडर कौन सी कंपनी की है गाड़ी? हुंडई इओन। परफेक्ट टाइट हो रहा है ना। सीधा करो। फर्स्ट कौन सेकंड कौन सा है? चेक कर रहे हैं, पता है इसका गैप। गैप ही हमने देखे ना। अगर गैप आ गया तो फिर ये ओवर हो जाएगा ना। ओवर नहीं फिर ऑयल खाएगा। ओवर हो जाएगा तो ऑयल तो ऑलरेडी घुस जाएगा। कहाँ रखें इसका ऑयल? आप वीडियो बनाइए, हम लोग फिट करते हैं। लाइट हो गया नहीं चालू कर रहा हमारा चला।
ये हैं हमारे भाई साहब सलमान भैया। शकल दिखा दो जो देखेगा है कौन जो टेक्नीशियन क्या बोल रहे हैं? ला उसको बैठाने वाले लेकर आओ ना, सब व्यवस्था की है। धोए उसको। अब वीडियो बना के हम से पहना दें। डालिए डालिए धो दे इसको का दो, ऑयल डाला ही जाएगा। सबसे मेन चीज़ ये होता है रिंग मिलाना ना। मेन चीज़ होता है ये रिंग को मिलाना। इसका कटिंग जो है सेम साइड नहीं होना चाहिए। इसका एक ये है, दूसरा वाला हल्का फर्क होना चाहिए है ना। एक ये है, एक 360 डिग्री यहाँ पे है ना। उसके बाद मेरा एक जैसे कि 360 डिग्री है तो 90 डिग्री नहीं, 120 डिग्री पे आएगा ना। ये हो गया ना। सब सेम साइड नहीं होना चाहिए। ये हो गया। ये मार्किंग जो है ये हमेशा टाइमिंग साइड रहेगा। साइड रहेगा ये मार्किंग ये लोग एरो मार्किंग टाइमिंग साइड। पलट कुछ लाओ यार पैर ठीक है ना। ऑयलिंग किया पहले जा भी रहा है। टाइट करने वाला पूछो ना। ऑयल लगा के डालना है भरपूर एकदम, ताकि रिंग बैठने में टूटेगा नहीं। लुब्रिकेंट बना रहेगा। क्या नंबर पिस्टन डालेंगे? सेकंड नंबर पिस्टन। इसको बढ़िया अच्छी तरीके से साफ करना है। डस्ट वगैरह न लगा हो। वो रेचिट लाओ जिसमें रबड़ लगा हो, या तो लकड़ी वाला कुछ लेकर आओ रेचल दिखाओ ना। जल्दी। ठीक है। फुल टाइट करना है इसको। ठीक है। हाँ? यहाँ लिखाओ ना, अंदर लिखाओ इधर सब। ठीक है, पिस्टन बैठ गया। गियर का निशान भी टाइमिंग साइड है।